Hello dear students, I will hope you fit and fine. I will explain you Punjabi Path Pustak Sunehri Boli 3rd grade lesson number 13 Ranga da Sansar Kavita jo ke Gurdayal Singh Roshan di likhi hui hai. Aaj aapa Ranga da Sansar Kavita bare padhange ate samjhange, theek hai? Is vich main tuhanu dassda jehda ranga da sade jeevan vich bahut zyada mahatv hai. रंग साडे जीवन विच बहारा लियांदियां ने, इह साडे भावां दा प्यारां दा निवरता ते खुशहाली दा प्रगटावा करदियां ने, ठीक है? हाँ जी, फिर इस तों बाद आपां करदे हां अगे कविता पढ़दे हां। सत रंगां तों बणे रोशनी सच्ची गल है यार, यार मतलब मित्र। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸੱਤ ਰੰਗ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਆਸਮਾਨ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਸੱਤ ਰੰਗ ਬੋਲਦੇ, ਇੰਦਰਧਨੁਸ਼ ਬੋਲਦੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਰੰਗ ਹੁੰਦੇ ਆ? ਸੱਤ ਰੰਗ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ, ਠੀਕ ਆ? ਕਹਿੰਦੇ ਸੱਤ ਰੰਗਾਂ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਤੋਂ ਹੀ ਬਣਦੀ ਆ, ਵੀ ਸੱਤ ਰੰਗਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਮਿੱਤਰੋ। ਬਣੇ ਰੋਸ਼ਨੀ ਤੋਂ ਹੀ ਸੋਹਣੇ ਰੰਗਾਂ ਦਾ ਸੰਸਾਰ, ਸੰਸਾਰ ਮੀਨਸ ਦੁਨੀਆ, ਪੂਰੀ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਚ ਕਵੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਸੱਤ ਰੰਗਾਂ ਤੋਂ ਮਿਲ ਕੇ ਹੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਰੋਸ਼ਨੀ ਤੋਂ ਹੀ ਸਾਰਾ ਸੰਸਾਰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਹੀ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਮੁੱਢਲੇ ਰੰਗ ਮੰਨੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਪੀਲਾ ਲਾਲ ਅਤੇ ਨੀਲਾ, ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਕੇ ਇਹ ਰੰਗਾਂ ਦਾ ਬਣਾਏ ਕਬੀਲਾ। ਮੁੱਢਲੇ ਮਤਲਬ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਵਾਲੇ ਰੰਗ, ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਧੀ ਤੋਂ ਰੰਗ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ? ਮਤਲਬ ਮੁੱਢਲੇ ਰੰਗ ਉਹ ਹੋ ਗਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਜਿਵੇਂ ਪੀਲਾ ਲਾਲ ਅਤੇ ਨੀਲਾ ਮੁੱਢਲੇ ਰੰਗ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਦੂਸਰੇ ਕੋਈ ਵੀ ਰੰਗ ਮਿਲਾਈਏ ਇਸ ਤੋਂ ਨਵਾਂ ਰੰਗ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਆ? ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਰੰਗਾਂ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਰੰਗ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ? ਵੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਰੰਗ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਕੇ ਇੱਕ ਕਬੀਲਾ, ਕਬੀਲਾ ਮਤਲਬ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ, ਇਹ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਪੂਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਇਹ ਤਿੰਨੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਰੰਗ ਮਿਕਸ ਕਰਕੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ਸੱਚ ਪੁੱਛੋ ਤਾਂ ਸਭ ਰੰਗ ਹੁੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤਿਆਰ, ਬਣੇ ਰੋਸ਼ਨੀ ਤੋਂ ਹੀ ਸੋਹਣੇ ਰੰਗਾਂ ਦਾ ਸੰਸਾਰ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਚ ਕਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਜੇ ਸੱਚ ਪੁੱਛੋ ਤਾਂ ਇਹ ਰੰਗ, ਵੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਰੰਗ, ਵੀ ਤਿੰਨਾਂ ਰੰਗਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਸਾਰੇ ਰੰਗ ਇਹ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਰੰਗਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਕੀ ਹੈ ਸਾਰਾ ਸੰਸਾਰ ਸਾਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ? ਹਰਾ ਰੰਗ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਹੈ ਨਿਰਭਰਤਾ ਅਤੇ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ, ਠੀਕ ਹੈ? ਲਾਲ ਰੰਗ ਖਤਰੇ ਦਾ ਸੂਚਕ, ਕੇਸਰੀ ਹਰਿਆ ਸ਼ਕਤੀਸ਼ਾਲੀ। ਹਾਂਜੀ ਬੇਟਾ, ਹਰਾ ਰੰਗ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਹੈ ਨਿਰਭਰਤਾ, ਨਿਰਭਰਤਾ ਮਤਲਬ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਤੇ ਨਿਰਭਰ ਹੋਣਾ, ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਮਤਲਬ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ? ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹਰਾ ਰੰਗ ਆ ਇਹ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਦਾ ਰੰਗ ਆ, ਇਹ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਬਣਦਾ, ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਬਣਦਾ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਤੇ ਨਿਰਭਰ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਲਾਲ ਰੰਗ ਖਤਰੇ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਲਾਲ ਰੰਗ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਲਾਲ ਰੰਗ ਤਾਂ ਖਤਰੇ ਦੀ ਘੰਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਬੱਸ ਸਟੋਪ ਕਰਨੇ ਉਦੋਂ ਵੀ ਲਾਲ ਰੰਗ, ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਡੇਂਜਰ ਜ਼ੋਨ ਬਣਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉੱਥੇ ਵੀ ਰੈੱਡ ਕਲਰ ਹੁੰਦਾ, ਕੀ ਆ? ਲਾਲ ਰੰਗ ਖਤਰੇ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕੇਸੀ ਰੰਗ ਉਹ ਕਰ ਆ ਸ਼ਕਤੀਸ਼ਾਲੀ ਦਾ, ਤਾਕਤਵਰ ਦਾ, ਸ਼ਕਤੀਸ਼ਾਲੀ ਮਤਲਬ ਤਗੜਾ, ਵੀ ਤਾਕਤ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਹੈ। ਪਤਾ ਨਾ ਦੇਖਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਸ਼ਹੀਦ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਮਤਲਬ ਸਿੱਖ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੇਸਰੀ ਰੰਗ ਹੀ ਬਣਦੇ ਆ ਆਪਣੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੇਸਰੀ ਰੰਗ ਸ਼ਕਤੀ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਹੈ। ਰੰਗ ਜਾਮਣੀ ਪੀਲਾ ਦੋਵੇਂ ਪ੍ਰਗਟਾਉਂਦੇ ਹਨ ਪਿਆਰ, ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਪੀਲਾ ਰੰਗ ਆ ਅਤੇ ਜਾਮਣੀ ਰੰਗ ਆ, ਇਹ ਕੀ ਆ? ਪਿਆਰ ਦੇ ਰੰਗ ਆ, ਇਹ ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੇ ਲੱਗਦੇ ਆ, ਲਾਈਟ 'ਚ ਕਲਰ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਆ ਅਤੇ ਇਹ ਪਿਆਰ ਵਰਤਾਉਂਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਰੰਗਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਪੂਰਾ ਸੰਸਾਰ ਕੀ ਹੈ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ? ਨੈਕਸਟ ਅੱਗੇ ਆ ਬੇਟਾ ਆਪਣਾ ਸਲੇਟੀ, ਰੰਗ ਸਲੇਟੀ ਬਦਾਮੀ ਦੋਨੇ ਰੰਗ ਸਿਆਣੇ, ਰੰਗ ਗੁਲਾਬੀ ਸ਼ਗਨਾਂ ਦਾ ਵਾਰੇ ਇਹ ਹਰ ਕੋਈ ਜਾਣੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਸਲੇਟੀ ਰੰਗ ਆ, ਪਤਾ ਨਾ ਸਲੇਟੀ ਗ੍ਰੇ ਰੰਗ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਾਂ ਗ੍ਰੇ, ਬਦਾਮੀ ਮਤਲਬ ਬਰਾਊਨ ਜਿਹਾ ਕਲਰ ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ? ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸਲੇਟੀ ਜਿਹੜੇ ਬਦਾਮੀ ਰੰਗ, ਇਹ ਦੋਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਿਆਣੇ ਰੰਗ ਆ, ਵਧੀਆ ਰੰਗ ਆ, ਇਹ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੀ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ ਉਹ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਅੱਖਾਂ ਚਮਕਾਰਾ ਪੈਂਦਾ ਡਾਰਕ ਰੰਗ ਆ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਿਆਣੇ ਅਤੇ ਵਧੀਆ ਰੰਗ ਇਹਨੂੰ ਹਰ ਕੋਈ ਪਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਗੁਲਾਬੀ ਰੰਗ ਆ ਉਹ ਕੀ ਆ? ਸ਼ਗਨਾਂ ਦਾ ਰੰਗ ਆ, ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਦੋਂ ਮੋਸਟਲੀ ਲੋਕ ਗੁਲਾਬੀ ਰੰਗ ਪਾਉਂਦੇ ਹਨ, ਠੀਕ ਹੈ? ਗੁਲਾਬੀ ਰੰਗ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਹਰ ਕੋਈ ਜਾਣੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ਹਰ ਕੋਈ ਵਿਆਹ ਵਿੱਚ ਗੁਲਾਬੀ ਰੰਗ ਸ਼ਗਨਾਂ ਦਾ ਰੰਗ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਮੋਸਟਲੀ। ਹਰ ਰੰਗ ਹੋ ਚ ਹੋਵੇ ਵੱਖਰੇ ਭਾਵ ਅਤੇ ਇਤਿਹਾਸ, ਹਰ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਵੱਖਰੇ ਭਾਵਾਂ ਦਾ
इजहार बने रोशनी तो ही सोने रंगा दा संसार। एदे विच कवि कह रहा भी सन हर रंग दा अपना अपना बखरा प्रतीक आ, हर रंग की अपनी बखरी बखरी पहचान आ, सारिया के बखरे बखरे भाव आ, रंगा के भाव मतलब जज्बात आ, इजहार मतलब प्रगटावा कर देना, सारे रंग अपने अपने रंगा बारे अपने बारे प्रगटावा ते इजहार करते हैं सारे रंग। ठीक है, नैक्सट है, चिट्टा रंग पवित्र हुंदा है अमन निशानी, अमन मतलब शांति का। ये कहने भी जो चिट्टा रंग वो कहता प्रतीक आ पवित्रता का, मतलब पवित्र आ मतलब इंसान, ठीक है, पवित्रता का प्रतीक है चिट्टा रंग, तो अमन मतलब शांति का भी प्रतीक है, पता नहीं जो चिट्टा कपड़ा कहने वधिया लगता पाया वा, शांति मिलती है पा के। रंग सोगदा हुंदा काला यह है रंग बिरानी, कहिंदे जिहड़ा काला रंग आ सोग, सोग मतलब जो तुहानूं पता ना किसी की डैथ हो जाए उहदे घर आपां सोग मनाउण जांदे आ ना, अफसोस करन दुख हुंदा किसी चीज़ का, उदों की आ लोकी काला रंग का कपड़ा पहिंदे, कि जिहड़ा रंग काला इह सोग का रंग आ, इह बिरानी का इकल्लियां का रंग आ, ठीक है, उजाड़ का रंग मंगदा जिहड़ा काला हुंदा है। दोवें रंग भी साडे जीवन का आधार, वह कहिंदे च कवि कहिंदा इह दोवें रंग एक चिट्टा रंग पवित्र ते अमन दा ते काला रंग सोगदा, बट फिर भी ये दोनों रंग साडे जीवन दा आधार हन। ठीक है ना, जदों कोई पवित्र हुंदा चिट्टे कपड़े पाउंदा, जदों किसी नूं सोग हुंदा दुख ते ओह काले कपड़े पाउंदा, ठीक है, ये की आ उजाड़ मंगदा। जामणी रंग जामणी हरा ते नीला तिन्ने रंग ने ठंडे, काले रंग दा कपड़ा पावो तां हे गर्मी बंडे। वह कहें भी जोड़ा जामणी रंग हरा तो नीला यह तिने रंग की ठंडे हैं, मतलब बहुत ही ठंडे रंग, अखा ठंडक मिलती है इन्हों पा के, कहें भी गर्मियों में जो आप ठंडी चाहिए होंगे अपना हार जामणी हरा तो नीले रंग के कपड़े पाते हैं, तो जोड़ा काले रंग का कपड़ा है जो आप गर्मियों से पा लिए अपन बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, पता ना काला रंग मतलब ऐ कह लो भी गर्मी आप डार्क कपड़े नहीं पा सकते, गर्मी आप लाइट कपड़े पाने क्योंकि गर्मी नहीं सोखते हैं, जो डार्क कपड़े गर्मी को नहीं सोखते, इसलिए अपन जो काला रंग का कपड़ा डार्क होंदा है वह की है गर्मी बनना। साडे जीवन में आ जाए रंगा नाल बहार बने रोशनी सोहना लगे संसार। इस कवि कह रहे हैं भी जिहड़ा ये साढ़े रंग आ साढ़े जीवन में बहारा लैके आने, खुशियां लैके आने, खेड़े लैके आने, क्योंकि इन्हां नाल ही सानू सारा संसार की है सोहना लगता है। हाँ जी बच्चे, सानू समझ आ गया रंगा का संसार की आ, रंग सबनों पता ही है भी चिट्टा रंग पवित्रता का अमन का निशानी है, ठीक है, काला रंग सोग का, जामनी हरा नीला ये है ठंडे रंग, काला रंग गर्मी बनता है, गुलाबी रंग शगना का होंदा है, ठीक है, ये सारे की अपने रंगा बारे जानकारी भी रंगा भी रंगा की महत्ता है, भी कहड़ा रंग किड़े भाव के जज्बात बनता है। ठीक है, अपन यहाँ बुक वर्क करते हैं नैक्सट। हाँ जी बेटा, 13 लैसन का रंगा का संसार कविता आप करते हैं MCQs। फस्ट है ऊड़ा, मैंने ओनली आंसर लिखी है, तुम बुक के अड्डे टिक ला लेनी है। सत रंगा तो की बनता है, आंसर रोशनी, रोशनी तो टिक लगाना है। ऐड़ा, पीला लाल ते काला केड़े रंग मन्ने जांदे हन, मुरले रंग, केड़े रंग आ मुरले रंग ते आपां ने टिक लगानी है। नंबर हीड़ी निपरता ते खुशहाली केड़ा रंग दर्शाउंदा है, हरा रंग। सस्ता, केड़े रंग प्यार प्रगटाउंदे हन, आंसर जामणी ते पीला ते टिक लगाना तुसीं, ठीक है। गुलाबी रंग कादा रंग है, आंसर शगना दा, गुलाबी रंग का रंग शगना ते टिक लगानी है। उस बारे कक्का, चिट्टा रंग का दी निशानी है, अमन दी, आंसर की है ना अमन दी, तो टिक लगा लेना, ठीक है। खक्का, बुक ते लगाने, ठीक है, टिक्के सारे। केड़े रंग का कपड़ा गर्मी बंडदा है, काले रंग का, आंसर की है काले रंग, तो टिक लगा दियो, ठीक है। खाली थामा भरो, फस्ट है, सच पुछो तो सब रंग होंगे इन्हां नाल तैयार, फिलअप की है ना तैयार। सैकेंड है, रंग जामणी पीला दोवें प्रगटाउंदे हन प्यार, फिलअप च की लिखना प्यार, ठीक है। नैक्सट है थर्ड, रंग गुलाबी डैशदा है इस बारे हर कोई जाने, शगना दा, गुलाबी रंग आता शगना दा। नंबर फोर, रंग सोगदा हुंदा डैश यह है रंग बिरानी, सोगदा केड़ा रंग हुंदा मैं दस्सिया सी काला। नंबर फाइव, रंग जामनी हरा ते नीला तिने रंग ने डैश ठंडे,
ठीक है बेटा, ये दोनों तुम एम सी क्यू से फिल अपनी बुक पर करने हैं। उस तो बाद आगे अपने शब्द अर्थ शब्द अपने नोटबुक पर करने हैं। फर्स्ट है यार, यार मतलब ना दोस्त या मित्र। नंबर सेकंड मुरले, मुरले मतलब शुरू दे। नंबर थर्ड सूचक, सूचक मतलब सुनेहा देन वाला। इजहार करना, प्रगटावा करना, भाव जज्बात, अमन शांति, आधार होंगी किस चीज़ का आधार रखना, नहीं संसार मतलब पूरी दुनिया, शक्तिशाली तकड़ा, सोग दुख या अफसोस। ठीक है, हाँ जी बेटा अपने शब्द कंप्लीट उसके बाद क्वेश्चन आंसर। फर्स्ट है रंगा, संसार किस ना सोना लगता है। आंसर सत रंगा तो बनी रोशनी नाल ही संसार सोना लगता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, सारे रंग केड़े रंगा नाल तैयार होंगे। सारे रंग पीला लाल ते नीले रंगा नाल तैयार होंगे। नंबर थर्ड खतरे का सूचक केड़ा रंग है अते शक्ति का प्रतीक केड़ा रंग है। खतरे का सूचक लाल रंग है ते शक्ति का प्रतीक केसरी रंग है, केसरी रंग है। क्वेश्चन नंबर फोर स्लेटी अते बदामी रंग कहो जे हैं। आंसर स्लेटी अते बदामी रंग दोवें ही सियाने रंग हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव केड़ा रंग पवित्र होंदा है ते यह कादी निशानी है। आंसर चिट्टा रंग पवित्र होंदा ते अमन की निशानी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स सोग अते बिराने प्रगटाउण वाला रंग केड़ा है। आंसर सोग अते बिराने प्रगटाउण वाला रंग काला है, रंग वाला काला रंग है। रंग नाल साडे जीवन उत्ते की प्रभाव पैंदा है। आंसर रंगा नाल साडे जीवन विच खुशियां ते बहारां आउंदियां हन, इन्हां नाल ही जीवन सोहणा लगता है। वाकां विच वरतो है फस्ट रोशनी, बल्लभ जगदियां ही कमरे विच रोशनी हो गई। संसार रंगा नाल संसार सोहणा लगता है। नंबर थर्ड मुरला मतलब शुरू दे, मुरले रंग लाल ने पीला ते नीले हन। कबीला मुरले रंगा नाल कबीला बनता है, कबीला मतलब परिवार। शक्तिशाली केसरी रंग शक्ति या शक्तिशाली का प्रतीक है। शगन गुलाबी रंग शगना का होंदा है। पवित्र चिट्टा रंग पवित्र होंदा है। एंड अमन चिट्टा रंग अमन का प्रतीक है। हाँ जी बेटा थोड़ा लैसन कंप्लीट है। रंगा का संसार बुक वर्क ते नोटबुक वर्क तुसी दोने करने हैं। ठीक है, जितों मैं लिखा वा बुक वर्क डू दिस वर्क ऑन बुक, वो उपरले टू पार्ट तुसी बुक ते करने हैं। शब्द अर्थ हो गए, क्वेश्चन आंसर दे भाग बनाओ तुसी ये नोटबुक ते करने हैं। ओके, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।